अरे सिर्फ 4 बंदे रह गए या 4 बंदे रह गए। चिकन डिनर पक्का है। ओए शोर वोर नहीं करना चाहिए ना, मतलब कि बिल्कुल खामोशी रखनी है, शोर वोर नहीं करना। चिकन डिनर अपना है, सही है ना? हाँ शोर नहीं, बस मैं सिर्फ ऐसे उछल कूद कर सकती हूँ और कोई कुछ भी नहीं कर सकता, सही? हाँ यार मतलब अबे मैंने नहीं किया, हुआ है। दफा यहाँ से। मैंने नहीं किया, खुद हुआ है। बोल रही हूँ भी, रुक जा। अभी 3 बंदे रह गए। ओपी यार, देख ले जरा, मतलब ये हमारे से गलती से ये हमारे भी देख उस ले। टाइम होता है एंड वाला जोन, लग रहा है इनसे कुछ उसके थोड़ा सा पीछे हमारे डर है। बटन नहीं पे। नहीं, मैंने सिर्फ मस्तियाँ करनी। चेक करो मेरी मस्तियाँ, चेक करो। ये खुशी है बेटा, अभी पता नहीं है। बिल्कुल कर, मुझे भी पार्ट से हेडशॉट पड़ने लगे। चिकन डिनर तो करके रहना है, कुछ भी होता है। हाँ यस, ये चिकन डिनर की खुशी में, एडवांस खुशी में डांस चक्कर। यार मेरे जैसा डांस कर सकता है कोई? आई एम ओपी डांसर यार, मतलब ओपी हो गया। टेंशन नहीं है, जिस बैल गोलियां दे वो। वॉच आउट। ले ले ले। अरे गाड़ी आई, गाड़ी आई, गाड़ी आई, एंड गाड़ी फायर गाड़ी आए आई। थे 100 200 साल से। आई आई आई। ये रुक जा। चिकन ओपी, डिनर। जबरदस्त हो गया, जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। अभी ट्रॉफी मेरे पास आई है। और कुछ आजा जा, आजा जा। हाँ है? हाँ मेरे पास आई है टोपी। अब बोर्ड मार मार अब के। चल बोट मार मार के। आजा एक साथ इमोट करेंगे, ठीक है? ये विनर विनर चिकन डिनर। ले यार साथ वाली इमोट करना, ये वाला थम अप वाला करना। ये कहाँ से होता है? नहीं हो रहा। ले फिर टम नहीं हो रहा। होगा, सेलिब्रेट लिखा रोशन है नहीं ना, आता मेरे। सेलिब्रेट लिखा। वो हाँ आया आया आया। ओपी हो गया। एक और बार। अच्छा अच्छा, रुक रुक रुक, मैं बताती अब हो रहा चीज। है। सिग्नेचर इमोट। बस बस, बहुत अफी नहीं होना बाबा सारे आदमी। वेल अब चेक करते एमवीपी कौन बनता है। चलिए प्लस हुए। एमवीपी चेक करके होता है, मतलब ये ओपी तो वो वोट एमवीपी। बनता है MVP। चिकन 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 डिनर। हाय हाय एंजल के स्वैग चेक करो यार, मतलब आइए, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, हेलो, हाउ आर यू एंड व्हाई आर यू। ओपी हो गया, इसमें मजा आ गया। कर सकते हैं तुम लोग 2 किल के साथ चिकन डिनर, हम कर सकते हैं कुछ भी।